यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मैंने पूरा सेटअप जो है वो इंस्टॉल किया हुआ है। तो इस वक्त इंडोर आउटडोर यूनिट जो है वो आपस में अटैच है। इसमें फॉल्ट ये है कि इसका ये आउटडोर फैन जो है वो प्रॉपरली काम नहीं कर रहा है, तो इसको हम ठीक करेंगे आज। अब पॉसिबल फॉल्ट ये हो सकती है कि ये फैन जो है वो खुद ख़राब हो सकता है। इसके अलावा इसका ये आउटडोर सर्किट में मसला हो सकता है, ये इसको ऑन नहीं कर रहा है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। तो अब देखते हैं कि यहाँ पर क्या इशू चल रहा है। तो सबसे पहले मैं इलेक्ट्रिक लगा देता हूँ। यहाँ पर ये सर्किट को मैंने ऑन किया है, ये आउटडोर सर्किट भी ऑन हो चुका है और इसकी ये देखें एलईडी 1 2 3 ऑन होके बंद हो गई है। इसके अलावा यहाँ पर एक और एलईडी ऑन है, तो ये यहाँ पर ऑन है। तो इसके अलावा ये जो तीनों एलईडीज हैं और एक एलईडी जो थी वो बंद हो चुकी है। थोड़ी देर में वेट करना पड़ेगा, क्योंकि इसको वेट करेंगे तो हमें पता चलेगा कि यहाँ पे क्या फॉल्ट है। इंडोर फैन मोटर जो है वो स्टार्ट हो चुकी है। अब इसके आउटडोर फैन और कंप्रेसर के स्टार्ट होने का इंतजार करेंगे, क्योंकि जब ये स्टार्ट हो जाएंगे तो फिर हमें पता चलेगा कि पर क्या प्रॉब्लम है। तो ये ले जी, इसने कोई एरर दे दिया है। तो ये जी एरर है 39 का एरर। तो 39 का एरर जो है वो फैन मोटर का एरर होता है। इसका मतलब है कि ये मोटर जो है इसके साथ कंपेटेबल नहीं है। तो दोबारा से हम यहाँ पे कम्बिनेशन को ट्राई करेंगे। अब दोबारा से मैं जो है वो सिस्टम को ऑन करूंगा, क्योंकि यहाँ पर जिसकी जो फैन मोटर है वो मैंने चेंज कर दी है। तो इसको दोबारा से इलेक्ट्रिक लगा देते हैं। अब जो ही इलेक्ट्रिक लगाई तो ये सिस्टम ऑन हो गया है। अब चूंकि एरर आया था तो एक दफ़ा फिर से हमें इसको रिमोट के साथ ऑन करना होगा। तो ये ऑन हो गया है जी। आउटडोर जो है वो प्रॉपर्ली ऑन हो चुका है, उसमें कोई इशू नहीं है। बिल्कुल जी, इसका जो कंप्रेसर है उसने स्टार्टअप ले लिया है। ये देखिए जी, वो स्टार्टअप ले रहा है। बिल्कुल कंप्रेसर अपनी जगह पे स्टार्ट हो चुके हैं। अब यहाँ पे आ जाते हैं जी फैन की तरफ। तो यहाँ पे फैन जो है वो स्टार्ट नहीं हुआ है, जबकि इसकी वायर्स वगैरह यहाँ पे इंस्टॉल हैं। तो ये बिल्कुल भी नहीं घूम रहा है। देखें, इसमें किसी किस्म की कोई वाइब्रेशन नहीं है। अब यहाँ पर जो हमारा सिस्टम है फिर शट डाउन हो गया है। क्यों? कि यहाँ पर 39 का एरर जो है वो डिस्प्ले पे आ रहा है। अब ये 39 का एरर जो है हम जानते हैं कि ये इंडोर फैन मोटर का है, तो इसके साथ हमारा इतना ताल्लुक नहीं है। हमारा जो मेन काम है वो आउटडोर के साथ है। तो चलिए आउटडोर को जो है वो चेक करते हैं कि इसमें क्या फॉल्ट है। अब सबसे पहले हम इस फैन को टेस्ट करेंगे कि क्या ये ठीक है कि ख़राब है, क्योंकि अगर ये ख़राब होगा तो फिर भी मसला होगा। तो हमेशा सबसे पहले जो है वो जो छोटा फॉल्ट होता है उसके ऊपर कंसंट्रेशन की जाती है, ताकि जो है वो हम फॉल्ट में फंसे ना रहें। क्योंकि बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि छोटा फॉल्ट होता है और हम कोशिश करते हैं कि इसके बड़े पॉइंट्स को देखें, जो कि एक गलत प्रैक्टिस होती है। ये फैन है, इसको हम चेक करेंगे कि क्या इसमें जो फाइल्स लगी हुई हैं वो प्रॉपरली यानी कि कनेक्टेड है एक दूसरे के साथ। किसी किस्म की जो हमारे पास रीडिंग आएगी तो वो खराब तो नहीं है। अगर वो खराब होगी तो इसका मतलब है कि ये मोटर जो है वो खराब हो सकती है। तो इसको टेस्ट करने के लिए हम यहाँ पर इसको बांध लेते हैं, ताकि हम जो कैमराज में देख सकें इसको अच्छे से। जी, इस पॉइंट पे मैंने इसको बांध दिया है। अगर इस फैन मोटर की डायग्राम को यहाँ पे देखा जाए तो हमें बहुत आसानी हो जाती है काम करने में। तो जब हम यहाँ पे देखते हैं तो ये देखें जी, यहाँ पे जो रेड है वो हमारा कॉमन पॉइंट है। इसके बाद जो ब्लैक है वो हमारा इलेक्ट्रिक है, यानी कि जो हमारा न्यूट्रल है। और जो कैपेसिटर है वो लगा हुआ है ब्लैक और ब्लू के दरमियान। अब यहाँ पर हम चेक करेंगे कि क्या इनके दरमियान जो इनकी रेजिस्टेंस वैल्यू यहाँ पर प्रॉपर है कि नहीं है। तो हमें पता है कि जो ब्लैक है वो हमारे पास यहाँ पर रेड, और जो ब्लैक है वो हमारी कॉमन पॉइंट है। इनके रेड हमारा कॉमन है और ये दोनों हमारी रनिंग वाइंडिंग्स हैं। तो यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं वैल्यू। बिल्कुल जी, इसमें 174.6 ओम्स जो है वो रेजिस्टेंस वैल्यू हमें शो हो रही है। इसका मतलब है यहाँ पे कम से कम वैल्यू आएगी। इसके बाद अब हम चेक करेंगे कौन कौन सी जी, रेड और ब्लू को। तो रेड और ब्लू को हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर भी हमारे पास जो है वो कम वैल्यू आनी चाहिए। बिल्कुल जी, ये कम वैल्यू है, ये इसकी रनिंग वाइंडिंग हो गई, ये भी ओके है। अब जो है वो ब्लैक और ब्लू के दरमियान जो है वो सबसे ज़्यादा हाई वैल्यू आनी चाहिए। तो ये हम चेक कर लेते हैं। 335.4 ओम्स वैल्यू आ रही है, यानी कि यहाँ पे रेजिस्टेंस सबसे ज़्यादा है। तो इसका मतलब है कि ये हमारा जो है वो जो दोनों कॉइल्स हैं, रनिंग और स्टार्टिंग वाइंडिंग, दोनों कॉइल की टोटल वैल्यू यहाँ पे मौजूद है हमारे पास। तो अब यहाँ पर हमें ये मालूम हो चुका है कि ये जो इसकी फैन मोटर है इंटरनली काफ़ी बेहतर है, इसमें ऐसा कोई भी इशू मौजूद नहीं है। लेकिन इसके बाद एक और चीज़ जो चेक करनी होती है वो होती है जी इसका बॉडी टेस्ट। तो किसी भी एक बार के साथ जब हम चेक कर लेंगे तो हमें कंफर्म हो जाएगा। तो इसको बॉडी टेस्ट कर लेते हैं। किसी किस्म की कोई रेजिस्टेंस वैल्यू यहाँ पे हमें शो नहीं होनी चाहिए। तो देखें, बॉडी के साथ जब हम टच करते हैं तो किसी किस्म की कोई रेजिस्टेंस वैल्यू या कोई कुछ भी जो है वो हमें यहाँ पे मीटर पे शो नहीं होना चाहिए। तो ये इस चीज़ की निशानी होगी कि जो हमारे पास मोटर है वो
अर्थ के साथ जो है वो या ग्राउंड नहीं हो चुकी है या लीक नहीं है उसके अंदर, कुछ भी आप कह लें। तो ये चीजें हमने चेक करनी होती हैं। तो तीनों पॉइंट के साथ देखें, मैंने बारी बारी चेक कर लिया है। तो यहाँ पे किसी किस्म की कोई वैल्यू हमें शो नहीं हुई है। इसका मतलब है कि काफी हद तक ये फैन जो है वो मीटर की टेस्टिंग में कामयाब हो चुकी है, इसमें कोई भी इशू मौजूद नहीं है। यहाँ तक कि इसके अंदर लगा हुआ ये थर्मोस्टेट देखें, अगर आप इस रेड वायर के साथ देखें तो एक निशान लगा हुआ है। तो इसके अंदर एक ओवर हीटिंग टेम्परेचर के लिए या ज्यादा गर्म हो जाएगी तो उसको डिस्कनेक्ट कर देगा ताकि ये जल ना सके मोटर। तो इससे इसको बचाने के लिए या प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पे ये थर्मोस्टेट लगाया जाता है। अब हम इसके सर्किट को टेस्ट करेंगे कि क्या वजह है कि इसका सर्किट जो है वो प्रॉपरली फैन को ऑन नहीं कर पा रहा है। अब इसके फॉल्ट को ट्रेस करने के लिए सबसे पहले हमें इन पॉइंट्स पे हमें जो है वो काम करना होगा, क्योंकि यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है एसी फैन, लाइन, न्यूट्रल और कैपेसिटर। तो बहुत इजी है। अब हम क्या करेंगे कि इन्हीं दो पॉइंट्स पे हम चेक कर लेंगे कि क्या हमारे पास यहाँ पर वोल्टेजेस बन रहे हैं कि नहीं बन रहे। तो इसको हम एसी वोल्टेजेस पे सेट कर लेंगे। ये एसी वोल्टेज पे मैं सेट किया। अब इसके पीसीबी को या इलेक्ट्रिक सिस्टम को इलेक्ट्रिक दे देंगे। इलेक्ट्रिक दी मैंने, तो ये पीसीबी ऑन हो गया है, आउटडोर भी ऑन हो चुका है। थोड़ी देर वेट करेंगे। इंडोर फैन मोटर स्टार्ट हुआ है। अब यहाँ पर हम चेक करेंगे, क्योंकि बाज़ दफ़ा कुछ यूनिट्स हैं वो पहले फैन को ऑन कर देते हैं। ये देखें जी, 234 वोल्ट जो है वो एसी यहाँ पर हमें मिल रहे हैं। तो ये तो मतलब कि यहाँ पे वोल्टेज आ रहे हैं। थोड़ी देर वेट करते हैं कि इसका कंप्रेसर स्टार्ट हो जाए, फिर हमें प्रॉपरली जो है वो यहाँ पे पता चल जाएगा। देखिए मेरी पिन्ने लगाने पे तो 234 वोल्ट जो है वो आ रहे हैं, जो कि नॉर्मली फैन को स्टार्ट करने के लिए काफ़ी है। तो ये अभी तक कंप्रेसर को स्टार्ट नहीं किया इसने, इसके लिए हमें वेट करना होगा। वोल्टेज तो यहाँ पे आ रहे हैं। ले जी, कंप्रेसर स्टार्ट हुआ और यहाँ पे 234 वोल्ट तो काफ़ी देर से आ रहे थे, तो ये काफ़ी नहीं है यहाँ पर, क्योंकि अगर वोल्टेज आ रहे हैं तो उसको स्टार्ट होना चाहिए था। अब यहाँ पर एक और चीज़ हम टेस्ट करेंगे। ये देखें, ये रिले यहाँ पे लगी हुई है और रिले से ये देखें आउटपुट जो है वो लाइन की तरफ जा रहा है। देखें ये रिले से, तो यहाँ से इस पॉइंट से इस पॉइंट की तरफ जो है वो इलेक्ट्रिक चली जाती है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि इन पॉइंट को चेक कर लेंगे कि यहाँ पर हमारे पास इलेक्ट्रिक आ रही कि नहीं आ रही। तो डीसी वोल्ट पे हम चेक करेंगे, तो इसको चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर किसी किस्म के कोई भी देखें डीसी वोल्ट नहीं आ रहे हैं। इसके ऊपर नहीं जी, आ रहे हैं 12 वोल्ट आ रहे हैं जी। ये देखें 12 वोल्ट यहाँ पे मौजूद है। तो इसका मतलब है कि इसकी ये रिले भी ओके है, ऑन हो रही है। इसका मतलब है कि इसकी जो रिले है अंदर से वो किसी न किसी वजह से ख़राब हो चुकी है। तो इस रिले को हम चेंज कर देते हैं। तो देखते हैं कि ये जो रिले है वो चेंज करने के बाद जो है वो हमारे पास फैन जो चल जाता है कि नहीं चल जाता है। मैं एक दफ़ा फिर चेक कर रहा था, कंफर्म कर रहा था कि 12 वोल्ट आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। बिल्कुल जी, 12 वोल्ट 12.52 वोल्ट आ रहे हैं, 12.52 वोल्ट आ रहे हैं। तो इसका मतलब है कि रिले हमारी ऑन हो रही है। और यहाँ से भी चेक कर लेते हैं। यहाँ पे हम थोड़ी कंटिन्यूटी चेक करते हैं। तो यहाँ पे कंटिन्यूटी मौजूद नहीं है, इस रिले में मुझे फॉल्ट लग रहा है। तो चले इस रिले को चेंज करके देखते हैं और फिर देखते हैं कि क्या हम इसको सही कर पाएंगे कि नहीं। अब इसकी इस रिले को हम निकाल लेते हैं यहाँ पे। तो उसके बाद फिर अगर फिर भी कुछ फॉल्ट हुआ, वैसे तो ये फॉल्ट कंफर्म हो चुका है, तो इसको हम निकाल लेते हैं यहाँ पे, क्योंकि रिले जो है वो ऑन नहीं हो रही है, यानी कि ऑन हो रही है लेकिन रिले वो प्रॉपरली काम नहीं कर रही है। तो इसको हम निकालेंगे यहाँ से, तो इसके बगैर तो ये काम नहीं चलेगा। इसको निकाल लेते हैं जी, क्योंकि 12 वोल्ट यहाँ पे आ रहे हैं। तो इसका मतलब है कि रिले ऑन होनी चाहिए और फैन को काम करना चाहिए, ज़रूरी है। ये जी रिले जो है वो निकल गई है। ले जी, रिले को मैंने आउट कर दिया है। अब देखें रिले में क्या फॉल्ट है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इस पिन को देखें, ये जो दो पिने हैं, मीटर पर टेस्ट करने से लग रहा था कि वोल्टेज आ रहे हैं, लेकिन फैन जो है वो नहीं चल रहा है।
तो इस रिले को टेस्ट करना बहुत ज़रूरी है ताकि कंफर्म हो सके कि क्या वाकई हमारा सिस्टम है वो काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। मेरे पास 9 वोल्ट की बैटरी है, तो इसके ज़रिए से हम इसको टेस्ट करेंगे। तो पहले ऐसे करते हैं कि इसके तमाम पॉइंट्स को हम यहाँ पे रिले पे लगा देते हैं। तो ये जी मैंने यहाँ पर दोनों वायर्स को लगा दिया है। अब नॉर्मली जो है वो इसको डिस्कनेक्ट होना चाहिए, क्योंकि जब बंद होता है तो ये डिस्कनेक्ट होता है, तो वाकई ये डिस्कनेक्ट होना चाहिए। तो इसको हम चेक कर लेते हैं। यहाँ पे हमारा मीटर जो है वो कंटिन्यूटी मोड पे कर देते हैं। मीटर हमारा बिल्कुल ठीक है, ओके है, और किसी किस्म की रेजिस्टेंस वैल्यू भी हमें शो नहीं हुई थी यहाँ पे। तो ये देखें, ये बिल्कुल ओके है, मतलब कि नॉर्मल पोजीशन में इसको ऑफ होना चाहिए। अब जो है हम इसको यहाँ पे लगा लेंगे। तो इसको मैं लगा देता हूँ, ये से काम करना शुरू कर दिया है। बिल्कुल जी, ये ख़राब है। तो मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाता हूँ, इसके चलने की आवाज़। रिले एनर्जाइज हो रही है लेकिन इसके पॉइंट्स काम नहीं कर रहे हैं, तो इसको हम साइड पे कर देते हैं। अब मेरे पास इसकी जो ओरिजिनल रिले है वो इस वक्त मौजूद नहीं है। अब मार्केट से मैंने बहुत कोशिश की कि मुझे सेम कैलिबर की जो है वो ये रिले मिल जाए, लेकिन मुझे ये रिले नहीं मिल पाई है। तो इसलिए मैं मजबूरन अब ये वाली रिले इसकी जगह लगाऊंगा। तो ये रिले जो है वो कुछ इस तरह से है, देखें, ये 5 एम्पेयर 250 वोल्ट और तकरीबन 12 वोल्ट वही है, ऑपरेटेड है, लेकिन इससे बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। देखें इसकी बॉडी और इसके वो जो साइज़ में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। तो अब हमें इसी को लगाना पड़ेगा क्योंकि हमारे पास चांस नहीं है कोई और। तो इसको हम लगा देंगे यहाँ पर, लेकिन यहाँ पे लगाएंगे तो हमारे पास जगह जो है वो प्रॉपर नहीं है। देखें, ये वो जगह है जहाँ से मैंने वो रिले खोली है। तो अगर हम इसको लगाने की कोशिश करते हैं तो ये देखें, इसमें बैठ तो गई है जी। अगर ये बैठती है तो मैं देखता हूँ कि अगर नहीं, क्योंकि इसका साइज जो है वो इसके बराबर नहीं है, तो ये होल्स में नहीं बैठेगी, बहुत मुश्किल हो जाएगा हमारे लिए इसको मैनेज करना साइज को। और इसके साथ जो है वो कैपेसिटर्स वगैरह और दूसरी चीज़ें लगी हुई हैं, तो इसके लिए हम टेक्निक यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम कुछ वायर्स यहाँ पे सोल्डर करेंगे। इसको हम सोल्डर करेंगे बैक साइड से। अंदर डाल देंगे इसको। बिल्कुल जी, ओके हो गया। हल्का सा गर्म करेंगे।
तो ये सोल्डर हो जाएगा। अच्छे से सोल्डर हो गया है। इस तरह से ये भी मैं चाहूँगा कि इसको भी मैं अच्छे से सोल्डर कर दूँ, क्योंकि निकलने के चांसेस फिर मौजूद रहेंगे। इस तरह से निकलने के चांसेस जो हैं वो मौजूद नहीं होंगे। अब ये अच्छे से हो गया है। अब इन रेड वायर्स को हम तरतीब के साथ ऐसे ही लगा देंगे जैसे थी। रिले जो है वो यहाँ पे इंस्टॉल हो गई है। तमाम पॉइंट्स जो है वो प्रॉपरली कनेक्ट हो चुके हैं। ये हमारी रिले बिल्कुल रेडी है। अब इस रिले को यहाँ पे हम थोड़ा स्ट्रॉन्ग कर देंगे ताकि किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम यहाँ पे ना आने पाए। तो उसके लिए हम हॉट ग्लू का यूज़ इस्तेमाल करेंगे। तो इसको लगा देते हैं थोड़ा थोड़ा, ये साइड पे लगा देते हैं ताकि यहाँ पे प्रॉपरली जो है वो हॉट ग्लू से बैठ जाए। थोड़ा दबा के रखना पड़ेगा ताकि जो है वो यहाँ पे किसी किस्म का कोई इश्यू ना आए। और इनकी वायर्स पे भी थोड़ी थोड़ी सी हॉट ग्लू लगा देंगे ताकि ये भी वाइब्रेशन ना करे। इसी तरह से इस तरह पे भी इसके ऊपर भी डालने की कोशिश करता हूँ कि ये अच्छा रहेगा प्रैक्टिस, क्योंकि किसी का हाथ नहीं लग पाएगा यहाँ पर। तो ये भी चलिए जी, हो गया जी। अब ये पीसीबी जो है वो मुकम्मल तौर पे तैयार हो चुका है। बाकी की तमाम फिटिंग्स जो है वो मैंने कर दी हुई है, मतलब कि हर चीज़ रेडी है। ये जी, अब फ़ैन जो है वो स्टार्ट हो गया है, पूरे मोशन के साथ स्टार्ट हुआ है। और इसका जो कंप्रेसर है वो भी स्टार्ट हो चुका है। तो ये वाइब्रेशन ज़रा ज़्यादा कर रहा है, कहीं टूट ना जाए, देखें। और ये इसकी कंप्रेसर भी स्टार्ट हो चुका है और फ़ैन भी स्टार्ट हो चुका है। तो इसको मैं बंद कर दूंगा, इसलिए कि ये जो फ़ैन है वो बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन कर रहा है, कहीं टूट ना जाए। तो इसको मैं बंद कर देता हूँ। ये बंद हो गया है। तो यूँ हमारा ये जो काम है वो कंप्लीट हो चुका है और पीसीबी बिल्कुल ओके हो गया जी। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए इन दोनों में से किसी एक वीडियो पे क्लिक करें।